जय श्री राम। मैं जागृति सहारा मंच से हूँ। मैं इन संजीव भाई और पूरी टीम का दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ। जब भी हम बुलाएं हमारे बीच आते हैं, हमें जो भी कोई भी प्रॉब्लम होती है समझाते हैं इसके बारे में, तो हमें बहुत अच्छा लगता है। कोई असें यकीन मिली जा हूँ साढ़े अपने ने कि कोई बखले नहीं आनगे असें कोई काम बहुत अच्छा जी रस्म। नाम सुषमा देवी है। मैं जागरण मंच के जुड़ी हूँ और जे पैकिंग का जो काम आ रहा है बहुत अच्छा है हमारे लिए। हम काम करने वाले हैं लेडीज। बहुत अच्छा है पैकिंग वाला। हम करेंगे हम करेंगे। श्री राम। मैं सहारा जागृति मंच की डायरेक्टर हूँ अनुराधा, और ये सारी मेरी दीदियाँ हैं। इनको मैंने आज बुलाया था कि आपको कुछ ना कुछ यहाँ पे काम देंगे, तो आज हमने इनको पैकिंग का काम दिया है। तो अभी ये हफ्ते में ये काम शुरू हो रहा है, तो ये सारी दीदियाँ बहुत खुश हैं और इनका संजीव भाई का बड़े तहे दिल से शुक्रिया कर रही हैं कि हमें जहाँ पे कोई काम मिला। ऐसे तो ये घर पे बैठी सिर्फ खाना ही बनाती थी, अभी ये जहाँ पे आकर आत्मनिर्भर बनी हैं। और ज़्यादा ना बोलते हुए बस इतना, ये सारी बहुत खुश है। मैं आप लोगों को मुझे विश्वास दिलाता हूँ, ये जो आपका महीना है, इसी महीने यहाँ पे पैकिंग का काम शुरू करवा देते हैं और आप लोग अपने नाम लिख के दे दीजिए कि कौन कौन बहनें जहाँ पे काम करने की आएंगी, ताकि उस लेवल का, उस उतने वजन का हम भी यहाँ पे सामान। माननीय प्रधानमंत्री जी ने जितनी भी हमारे पूरे देश के अंदर माताएं बहनें हैं, सबको आत्मनिर्भर बनाने के लिए कुछ ना कुछ उनके लिए किया ही है। अभी कुछ योजना एक और नई लॉन्च हुई है ना कि घर की जो बड़ी सदस्य होगी कोई माता,